बिल्ली अपने घर में चूहों से तंग आ चुकी थी। हर दिन उसकी चीजें गायब, रसोई गड़बड़। तंग आकर वह एक अकड़ू स्टाइलिश तोता ले आई। आते ही तोता गरजा, अगर कोई चूहा दिखा तो उसकी दाल नहीं गलने दूंगा। उसकी आवाज सुनते ही चूहे कांप उठे। अगली सुबह सच में कोई चूहा नहीं दिखा, लेकिन अब बिल्लियां तोते की ज्यादा बकबक से परेशान हो गईं। उन्होंने प्लान बनाया उसे भगाने का, पर तोते ने चालाकी से सबको पार्टी में बुला लिया। अब बिल्ली, तोता और चूहे तीनों मिलकर डीजे पार्टी करते हैं और तोता गा रहा है, म्याऊं म्याऊं बोले मोरा तोता, अब झगड़े की जगह धमाल है।